मैं चैनल तो आज मैं आपके पास एक नई वीडियो लेके आई हूँ, वो भी मेरा गिफ्ट, वो भी मेरा टॉय है। तो इस टॉय में बहुत अच्छी चीज आने वाली है, तो मैं आपको अब खोल के दिखाती हूँ। ये मेरा टॉय है और ये सेल्फ से यूज होता है, सेल्फ से। और ये मेरा बहुत अच्छा गेम है और इसको ऐसे चलाते हैं गाइस। ओके गाइस, इसकी सेल खराब नहीं हो सकती है, आप ये मत सोचिए इसकी सेल खराब नहीं हो सकती। तो गाइस ये है हमारी प्रेस, तो ये है क्लोथ्स और ये क्लोथ्स मैं इसको प्रेस करके दिखा रही हूँ। तो गाइस चलो इसको पूरा ओपन करते हैं अब। तो गाइस मैं ओपन इसको कर चुकी हूँ, तो अब मैं इसको प्रेस करके दिखाती हूँ, इसको ओपन करके। तो गाइस बहुत अच्छी चीज है। ओके गाइस, अब हम इसको फोल्ड करते हैं। इसको फोल्ड भी तो करना होता है, यूं नहीं फोल्ड भी करना होता, रखना भी पड़ता है, सब कुछ करना होता है। तो मैं फोल्ड कर चुकी हूँ गाइस। मैं अब प्रेस को रख देती हूँ गाइस। और ये है टेलर मशीन, इसमें बहुत पतले पतले कपड़े आते हैं, मोटे मोटे नहीं आते, मगर ट्राई तो करके देखते हैं। ओके गाइस, सारी जिंदा नहीं निकल गया। तो गाइस अब इसको टेलर मशीन को रख देते हैं। ऐसे हम जैसे वॉशिंग मशीन है और मेरे हाथ में फिर ये आ जाता है, इसमें मेरे हाथ में फिर ये आ जाता है टेलर मशीन। तो फिर हम इसमें ये डालते हैं, है ना गाइस? एक्स्ट्रा समझ लो की बात। तो अब हम दिखाते हैं आपको लास्ट में वॉशिंग मशीन। सेल को रखते, टेलर मशीन को रखते, लास्ट में वॉशिंग मशीन। तो गाइस इसको चला के दिखाते हैं। इससे हम कपड़े धोते हैं। प्लीज गाइस, प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब। हर हर महादेव।